हेलो दोस्तों, तो स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में टेक्निकल पल्लव जी में। तो मैं आज अनबॉक्स करूंगा एक हेडफोन जो मैंने पेटीएम मॉल से ऑर्डर दिया था, वो भी 124 रुपये में मैं एक ख़रीदा। तो इसको देखते हैं कैसा हेडफोन है और कैसा कैसा है, तो मैं उसको बताऊंगा। और अगर आप इस चैनल में नए हैं आए हैं तो मैं बता देता हूँ, मैं जियो फोन से रिलेटेड और टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो में बनाता हूँ, अनबॉक्सिंग भी करता हूँ। तो मेरा आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और पास में घंटी आ गई उसको भी दबा दीजिए। तो आज इस वीडियो को अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते। तो मैं पहले ऐसे खोल दिया था, तो मैं एक बार इसको आपको निकल के दिखा देता हूँ। पहले मैं ऐसे खोल दिया था, उसके बाद ये कि दोस्तों उसके अंदर क्या क्या निकलता है मैं देखता हूँ। पहले ये जो है इसका अंदर था, ये इसका अंदर एक ब्लूटूथ हेडफोन था और उसके अंदर और ये जो था ये इसका अंदर था। तो मैंने इसे खोला है, देखिए दोस्तों ये रहा हेडफोन। तो ये देखिए मैं इसे बाहर कर लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों ये रहा हेडफोन, आप देख सकते हैं ये ब्लूटूथ हेडफोन है। इसका दाम है 126 रुपये। तो आपको मैं दिखा देता हूँ 126 रुपये। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये रहा इसका स्लिप। ये देखिए दोस्तों इसका स्लिप है, ये रहा आप देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों ये 126 रुपये में है। ये देखिए आप देख सकते हैं शायद 126 रुपये। ये देखिए दोस्तों 126 रुपये में मैं ख़रीदा। तो देखते हैं कैसा है हेडफोन। पेटीएम मॉल से अभी ऑफर शायद चल रहा है, आप भी खरीद सकते हैं पेटीएम मॉल से। तो मैं इस मुझे दिखा देता हूँ पहले से दोस्तों इसको थोड़ा ऑन कर लेता हूँ। तो ऑन कर लिया तो मैं एक जियो फ़ोन लेता हूँ, उससे जियो फ़ोन से मैं काट करूँगा। तो मैं जानता हूँ, तो जानते ही तो कि मैं जियो फ़ोन से रिलेटेड वीडियो में बनाता हूँ। तो मैं इसे कनेक्टेड करके आपको दिखा देता हूँ कैसे कनेक्टेड करते हैं। तो मैं सारी की सारी प्रोसेस आपको दिखाऊँगा। तो आप जो आप वीडियो को पूरा देखिए। करावाड़ा इस हेडफोन आपको अच्छा लगे तो ज़रूर आप खरीद सकते हैं पेटीएम मॉल से। मैं जियो फ़ोन से ही ख़रीदा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो पहले आपको क्या करना होगा, पहले ये जाइए यहाँ पर ब्लूटूथ ऑन करिए। ब्लूटूथ ऑन करने के बाद जाइए पहले मैं इसे ऑफ कर लेता हूँ। तो पहले क्या करिए, पहले ब्लूटूथ ऑन करिए, उसके बाद जाना होगा सेटिंग्स में। तो सेटिंग्स में जाइए, उसके बाद और नीचे आइए ब्लूटूथ ऑप्शन में आइए। जैसे मैं आ रहा हूँ ब्लूटूथ ऑप्शन में आइए, देखिए दोस्तों जैसे मैं ब्लूटूथ ऑप्शन में आ गया हूँ। ये देखिए दोस्तों उसके बाद ब्लूटूथ ऑन करिए और जैसे मैं इसका ब्लूटूथ जो है ऑन कर दिया है, तो वहाँ पर नियर बाय डिवाइस कर दीजिए। जैसे शायद आप जानते हैं, तो मैं जियो फोन का करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैं इसका ब्लूटूथ जो है ऑन कर लेता हूँ पहले। ये दोस्तों ये ऑन है पहले से। सॉरी दोस्तों थोड़ा ये ऑफ हो गया, ये से ऑन हो गया। मैं इसको स्कैन कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों ये ऑन हो गया, अब इस पर आ जाएगा। ये देखिए दोस्तों आ गया। इस तरह से कुछ ऑप्शन आएगा आपके पास, तो मैं ऐसे ओके कर दीजिएगा, प्यार कर दीजिएगा। तो ये देखिए दोस्तों प्यार हो गया। तो ये आप यहाँ पर आप देख सकते हैं। आप कोई मैं गाना लगा देता हूँ यूट्यूब से, तो कैसा चलता है देखते हैं। जैसे कि शायद कॉपीराइट नहीं पड़ेगी ना। ऐसा करता हूँ कि गाना सुनाने पे कॉपीराइट नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों मैं आपको सुना देता हूँ एक बार। ये देखिए दोस्तों तो ये है हेडफोन। तो मैं साउंड थोड़ा बढ़ा लेता हूँ। कनेक्ट हो गई है। ये कौन सा, तो मैं गाना चलाता हूँ। सॉरी दोस्तों ये गाना अच्छा नहीं है, तो मैं गाना चल कर दिखा देता हूँ। तो ये गाना जो है मैं सर्च कर दिया। सॉरी दोस्तों हैंग कर रहा है मोबाइल थोड़ा। और दोस्तों तो मैं गाना चलाता हूँ, तो देखते हैं कैसा चलता है ये 126 रुपये वाला हेडफोन से।
और मैंने 10 रुपये कैशबैक तो पाई। यही कि दोस्तों, तो यही गाना सही थे। तो देखता हूँ कैसे चलता है। आप सब सुन सकते हैं। शायद आप सुन सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा है तो चल रहा है दोस्तों। तो ये हेडफोन कैसा लगा वो हम कमेंट में कमेंट कीजिए। और अब आप खरीदना चाहते हैं तो पेटीएम में जाइए, वहाँ पर ऑफर चल रहा है 99 रुपये में ये हेडफोन ऑफर चल रहा है, तो ऊपर जाइए।